मालिक की सारी जायदाद चिरकुट के नाम थी, तो कुत्ता चिरकुट को निपटाकर सब अकेले हड़पने की प्लानिंग करता है। मिशन नंबर 1 में चिरकुट को प्यार से सोफे पे बैठाता है और सिगार पकड़ाकर गैस ऑन करता है। अब अगर तेरी मौत भी चाहे तो भी तेरी मौत टल नहीं सकती। फिर लाइटर देकर दरवाजे के बाहर इसके फटने का इंतजार कर रहा था। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? अंदर जाता है और इसके लिए लाइटर जलाता है, पर बेचारा खुद फट जाता है। ये भगवान क्या जुल्म है। फिर गुस्से में अपना सिगार जलाता है और इधर से भी फट जाता है। मिशन नंबर 2 में दरवाजे पर कट्टा फंसाकर छिप जाता है। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। थोड़ी देर में चिरकुट आता है और आराम से निकल जाता है। तो ये साला अंदर देखने जाता है और दोबारा फट जाता है। इस बार घर छोड़ देना है, इज्जत नहीं है भाई। मिशन नंबर 3 में इसके ऊपर पेड़ काटकर भागता है। इस बार चिरकुट का मुंह पेंट करके पागल कुत्ते की गाड़ी बुलाता है, ये क्या है? पर वह लोग इसे ही पागल समझकर पकड़ ले जाते हैं।